भारत और पाकिस्तान के माबेन एक और जंग वक्ती तौर पर टल चुकी है हम दोनों जानब दर्जनों जाने भी जाया हुई दोनों तरफ से अपनी अपनी फतोहत के दावे भी किए गए भारत पर आतंकी हमला हुआ तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा कोई हमारी खुद मुख्तारी को चैलेंज करे तो हम अपनी सरजमीन के दिफा के लिए सीसा पिलाई दीवार बन जाते हैं लेकिन पाकिस्तान और भारत के माबेन जंग बंदी का क्रेडिट लेने वाले सदर ट्रम्प कहते हैं सीज फायर की वजह बनी तिजारत की अशद जरूरत हम तुम लोगों के साथ बहुत ज्यादा तिजारत करने जा रहे हैं चलो ये सब रोकते हैं अगर आप इसे नहीं रोकेंगे तो हम कोई तिजारत नहीं करेंगे इस दौरान भारत की तरफ ऐसी पाकिस्तान को सिंध तास तासदे के तहत पानी की फरहमी रोकने की धमकी एक ऐसी संगीन कशीदगी का इशारा है जो माजी में भी कई बार सामने आ चुकी है पानी और खून भी एक साथ नहीं बैठ सकता। आज की इस वीडियो में हम इस बात का जायजा लेंगे कि क्या खत्ते में पायदार अम का कोई इम्कान मौजूद है और क्या मीशत इसमें कोई किरदार अदा कर सकती है गुजश्त चंद बरसों से भारत और पाकिस्तान के दरमियान तजारती रवाबत तकरीबन मौतल हैं। हालांकि सन 2019 से उन्नीस कबल दो तरफा तजारत का हजम सालाना दो अरब डॉलर के करीब था जो उसी साल के सरहदी तनाजे के बाद कम होकर सिर्फ साठ करोड़ डॉलर रह गया इंडियन पाकिस्तान भारत और पाकिस्तान पड़ोसी ममालिक हैं और दुनिया की मुमकिन बड़ी मंडियों में शुमार होते हैं मगर इस वक्त दोनों के माबैन अशिया का बाहमी तबादला एक दूसरे की मजमू बरामदा का महज एक फीसद नहीं तो ये से भी कम है इसकी बुनियादी वजह दोनों ममालिक माबैन पाए जाने वाली कशीद की है अब जरा दोनों मालिक से जुड़े अहम हक़ और खास तौर पर माशी सूरत हाल का तस्करा करते हैं भारत एक बड़ी माशी ताकत है ये एक हिंदू अक्सरती मुल्क और दुनिया की सबसे ज्यादा आबादी यानी एक अशारिया चार अरब अफरा घर है इसके मुकाबले में मुस्लिम अक्सरती मुल्क पाकिस्तान की आबादी सिर्फ चौबीस करोड़ है जो भारत का महज छठा हिस्सा बनती है भारत एक तेजी से तरक्की करती हुई माशी ताकत है इसकी कौमी मजमुई पैदावार तीन अशारिया आठ ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुकी है इसके बरक्स पाकिस्तान की मैशत भारत के सिर्फ दसवें हिस्से के बराबर है और इसकी जीडीपी डी पी तीन सौ तिहत्तर अरब डॉलर है भारतीय मीशत अपने पड़ोसी मुल्क के मुकाबले में कहीं ज्यादा सनती और मशीनी निज़ाम पर मुश्तमिल है जबकि पाकिस्तान की मीशत बड़ी हद तक जरात पर इ करती है और इसकी बरामदा में जरिए अजनास का तनासब नुमाया तौर पर ज्यादा है पाकिस्तान की मीशत बड़ी हद तक इन्हीं अजनास तक महदूद है जबकि भारत एक उभरती हुई सनती मत है कम है पाकिस्तान अपनी महज दस फीसद मसनवाद बैरून मुल्क बरामद करता है जबकि भारत की बरामदात का हजम इक्कीस फीसद से ज़्यादा है और ये तो हम सब जानते ही हैं कि बरामदात का ज्यादा तनासब मुनाफ़ा और खुशहाली के मौाक़े को बढ़ाता है इसीलिए भारत का ख़जाना नस्बता ज्यादा मजबूत है और वह अपने हमसाया मुल्क के मुकाबले में दिफाई शुबे में ज़्यादा सरमाकारी कर सकता है यही वजह है कि भारत के पास तकरीबन पंद्रह लाख फाल फौजी हैं जो पाकिस्तान के मुकाबले में लगभग दो गुना है ये अस्करी मसाबकत पाकिस्तान की मीशत पर भारी दबाव डाल रही है पाकिस्तानी रियासत ने ज्यादातर वसायल आवा पर खर्च करने या मीशत को फरोह देने के बजाय फौजी कुत में इजाफा करने पर मरकूज़ रखे हैं दिफाई तरजीहत के बायस तलीम सेहत और इकतदी तरक्की जैसे आम शोबे नज़रअंदाज होते रहे हैं इसकी वजह ऐसी पाकिस्तान में मीशत के ढांचे ऐसी मुंसलिक वसाइल मजीद पेचीदा हो गए हैं क्यूँकी तालीम इंफ्रास्ट्रक्चर और मीशत में जरूरी सरमाकारी की कमी है यह एक और वजह है कि पाकिस्तान की औसत सालाना बुनियादी आमदनी तकरीबन 1400 अमेरिकी डॉलर है जो कि हमसाया भारत की औसत आमदनी से नुमाया तौर पर कम है जहाफीकस आमदनी छब्बीस डॉलर से जायद है चूँकि पाकिस्तान की मीशत बड़ी हद तक जरात पर मुनसर है इसलिए वो भारत के जेर इंतज़ाम कश्मीर के दरियाओं से आने वाले पानी पर खास तौर पर इहसार करता है दोनों ममालिक के माबन सिंतास के नाम से पानी की तकसीम का एक माह किया गया ताकि पाकिस्तानी किसान अपने खेतों को सैराब कर सकें तहम भारत ने हालिया दिनों में ऐलान किया था कि वो कश्मीर बहरान के बायस अपने इलाके से पाकिस्तान को फराम होने वाले पानी में कमी करेगा जिसे पाकिस्तान ने इस मुहदे की खिलाफ वर्जी के तौर पर देखा stop, divert... के तहत पाकिस्तान जिस पानी का हकदार है उसके बहाव को रोकने कम करने या इसका रुख मोड़ने की कि किसी भी कोशिश का जवाब भरपूर ताकत और कुत ऐसी दिया जाएगा Would be responded to with full force and might. भारत पाकिस्तान की जाने पानी के बहाव में, में, में गुस्सा पाया जाता है और ये किसी हद तक एक सुर्ख लकीर की हैसियत रखता है पानी सुर्ख लकीर है क्योंकि ये हमारी जिंदगी की लाइन है पाकिस्तान में ये जज्बात भी पाए जाते हैं की हम भारत को जवाब क्यूँ नहीं दे रहे माशी माह के मुताबिक दोनों ममालिक माबे इकतल इंतहाई निचली सतह पर पहुंच चुके हैं लेकिन सरहद पार्मगलिंग का सिलसिला भी जारी है और तजारती तीसरे ममालिक के जरिए भी जारी है। जो अमरीकी डॉलर की शर्त के साथ तय किए जाते हैं मुतहदा अरब इमारात जैसे तीसरे ममालिक के जरिए गैर सरकारी तजारत तकरीबन दस बिलियन थी कश्मीर का एक हिस्सा चीन के जेर इंतजाम भी है और बीजिंग इस्लामाबाद का इतिहादी है नतीजतन पाकिस्तान जुनूबी एशिया दुनिया के सबसे ज्यादा मुंतशर शुदा खत्ों में से एक है और इसकी बड़ी वजह भारत और पाकिस्तान है जो इस खत्े के दो अहम फरीक हैं। भारत और पाकिस्तान जनूबी एशिया के इलाके सदियों तक दुनिया के सबसे ज्यादा पर मरबूत खत्ते थे लेकिन पिछले सतहत्तर सालों से ये का सबसे कम मरबू खत्ता बन चुका है कई लोगों को उम्मीद है कि अम मुस्तकिल हो सकता है अगर ऐसा होता है तो दो तरफा तजारत को दोबारा शुरू किया जा सकता है और इसे मज़ीद मुस्तकम किया जा सकता है क्यूँकी इससे सबका फायदा होगा वर्ल्ड बैंक के मुताबिक इस तजार का मुमकिन हजम सालाना सैंतीस अरब अमरीकी डॉलर तक पहुँच सकता है बिजनेस दोनों तरफ के कारोबारी अफराद एक दूसरे के ममालिक में सरमाकारी करना चाहते हैं और खासतौर पर पाकिस्तानी कंपनियां एक अशारिया चार अरब की आबादी वाली मार्केट तक रसाई हासिल कर सकती हैं। सरहद के दोनों तरफ लोगों का ख्याल है कि दोनों कानूनी तजारत से फ़ायदा उठा सकते हैं क्योंकि पाकिस्तान में भारतीय मसनुआत में दिलचस्पी है और भारत में पाकिस्तानी मसनुआत में दिलचस्पी पाई जाती है इकतदी ताउन दोनों हरीफ ममालिक माबे अहतमान और इकदार पैदा करेगा जिन्हें कोई भी आसानी से तबाह नहीं करना चाहेगा इसलिए बहुत से माहन का कहना है कि अच्छे तजारती जोहरी ताकत के हामिल दोनों ममालिक के दरमियान अम की बेहतरीन जमानत हैं आज की इस एक्सप्लेनर वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप पाकिस्तान समेत आलमी इकत अमूर को नए और दिलचस्प सावि से जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारी प्ले लिस्ट में मौजूद दीगर वीडियो ज़रूर देखें और आप इस मौजू के हवाले से अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और एक तमीरी मुकालमे के साथ अपनी हमारी और दीगर सार्फी की मालूम में इजाफ़ा कर सकते हैं अभी के लिए मुझे इरफान आफ्ताब और हमारी पूरी टीम को इजाद दीजिए बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी